हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। गाइस, आज मैं एक स्कूल में आया हूँ। यहाँ पे नॉर्मली एक लोक उत्सव चल रहा है और यहाँ पे एक साइंस एग्जीबिशन भी है, तो चलो देखते हैं। एनर्जी प्रोड्यूस जाली पळय ती वेस्ट जाताली, कोण यूज करना पडटना। तेन्ना ती एनर्जी आमी डिपार्टमेंटाक की एनर्जी पळय शॉर्टेज उरता सेल करपाक शकताय, आनी तें जें रेवेन्यू येता पळय सेल केल्लें तेंच आमी आमच्या स्कुला डेवलॉपमेंट आसा ते यूज करपाक शकताय। नायस, गूड, थँक्यू। तर गायस, देखिए इसमें सोलार एनर्जी के ऊपर था, उसने अच्छा एक्सप्लेन किया है और फिलहाल तो ये उनका एक्सप्लेन आपके बाद में बताता हूँ। बेसिकली उनका थियोरी क्या है कि ये सोलार एनर्जी है, लाइक सोलार पैनल्स, और ये जो सोलार पैनल की वजह से वो अपने स्कूल की इलेक्ट्रिसिटी चलाते हैं और इससे अपने बस भी चार्ज करते हैं, और जब भी वेकेशन होता है तो इस सोलार पैनल की जो एनर्जी है वो पूरे वेस्ट ना होने के कारण ना हो इसलिए वो डिपार्टमेंट में बेचते हैं। मुझे तो ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा, तो आप बताइए आपको कैसा लगा। जोर से बोलिए। The name of our project is airdrop irrigation. Our concept is to convert air into water so that it could be used for irrigation. The copper coil which you can see is buried underground with a water tank. We have inserted a copper wool inside the copper pipe only. As the turbine pushes hot air inside the copper pipe, the air travels in a turbulent flow, causing it to moisture. Then the moisture is collected in an underground water tank only. As the level of the water increases, there is a sensor which senses the water level and gives a signal to the pump. The pump then pumps the water directly to the tank. All this mechanism is powered by a solar panel. This is a solar power box. In this, all the sensor and the power are here only. There is a battery backup inside it. The solar recharges the backup battery, and the backup battery gives power to all this mechanism. If we increase the size of the copper pipe and the copper this tube, we can get more water. This is very efficient for farmer only. गाइस, तो आपने देखा होगा कि भाई ने अच्छा एक्सप्लेन किया है। बेसिकली उन लोग ने एक यहाँ पे सोलर पैनल और एक फैन और इसमें एक पाइप को कॉपर वायर से अटैच किया है, जिससे वो एयर को कंडेंसेशन प्रोसेस इसमें हो, और उसमें से यहाँ पानी अगर इस सेंसर में से अगर आएगा तो वो ऑटोमेटिकली मोटर इस पाइप की मदद से यहाँ पे भेजेगा। फिलहाल तो इनका एक्सप्लेनेशन मुझे बहुत अच्छा लगा, थैंक यू ब्रदर। और मुझे लगता है कि ये फार्मर के लिए बहुत अच्छा है। एक्सप्लेन समथिंग। सो आवर प्रोजेक्ट नेम इज पोर्टहोल डिटेक्टर। ओके, सो रस्त्याच्या मध्ये खड्डे खूप असतात, ते केन्ना सॉल्व झाले जसे आम्ही फक्त अज्यूम करू शकतो बट त्यांना सॉल्व झाले, सो दॅट्स वाय वी हॅव मेड अ डिटेक्टर which name is proximity sensor. Okay. So the proximity sensor take the images frequently and send to the AI. Okay. The AI will recognize whether it is a porthole or not. If it is, then it will be sent to the infotainment system of the car. So the car, so the driver can see whether the porthole, where it is and what the distance. Exactly. From porthole to the sensor, the distance is 50 meter. In the 50 meter radius, all portholes are visible in the infotainment system of the car. Okay. So this is for the pregnant women who are
going from home to hospital. So this is very dangerous for them to travel in the pothole area. So that's why we have made this our project called Pothole Detect. So Mr. Johan will explain you about water conservation as a awareness. This is made for awareness to conserve water. We know that water can generate electricity by hydropower plant. We need to use hydropower plant to generate electricity because it is eco-friendly and it may be it will come in low budget. So instead of using that, we are using high nuclear energy to generate electricity, which is more harmful. It produces lots of pollution, and it's also effectively in our health. So we need to use hydropower plant to generate electricity. We can use water which is used for hydropower plant to recycle, and we also use for various uses. Guys, तो अच्छा ये मुझे अच्छा लगा कि बेसिकली इन्होंने एक सेंसर बनाया है जिसके वजह से जो भी गाड़ी में गड्ढे रोड पे जो भी गड्ढे होते हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि एक कार के जो अंदर सेंसर की वजह से वो डिटेक्ट कर सकता है उसका डिस्टेंस ये हार्मफुल है कि नहीं गाड़ी के इसमें बता सकते हैं जहाँ पे जैसे कि यहाँ पे दिया गया है आज का ही है। और इस भाई ने हमको वाटर के मदद से एनर्जी के बारे में बताया है जहाँ कि हम लिक्विड एनर्जी को यूज़ करके जो हम एनर्जी यूज़ करते हैं जो कि नॉर्मल हार्मफुल होते हैं पर उन्होंने जैसा सिस्टम बनाया तो अच्छा है। Explain something. Overlooked the speed sensor and it causes heavy fines. We need to pay a heavy fine or sometimes it happens accident. So we have made a model which will alert the driver that there is a speed limit ahead. गाइस इन्होंने कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्पीड लिमिट को अवॉइड करते हैं और ये सच है कि ज़्यादा लोग स्पीड लिमिट को अवॉइड करते हैं और अपने स्पीड के बारे में बताते जाते हैं तो ये अच्छा है कि अगर ऐसा जो डायरेक्ट हेल्प करे इंसानों को जो अपने कि वो स्पीड ना चला सके और ये उनकी थियोरी देख सकते हैं। ये नॉर्मली इंसानों के लिए हेल्थ बेनिफिट के लिए अच्छा है जो कि किसी को भी हार्मफुल नहीं होता। तो गाइस देखिए इन भाई ने अच्छा एक सिस्टम किया है और इन जैसे कि हम नॉर्मली एलपीजी और अलग गैस का यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए पर ये इन मटेरियल्स को यूज़ करके एक प्रोडक्ट किया तैयार किया है जिसमें से हमको कम पैसे से भी ये खरीदा जा सकता है और खाना बना सकते हैं और ये इको फ्रेंडली भी होता है। नेक्स्ट थैंक यू। अब जाए ऊपर जाके देखते हैं। एक्सप्लेन समथिंग। बेसिकली वी हैव मेड टू मास डंपर इन दिस big structures such as a skyscraper or a high-rise building, they have some problems. At the top, they are very fast. In some cases, we may face earthquake, and in this situation, the structure of the building vibrates violently, and can lead to potential catastrophe.
So after installing a damper, the damper absorbs the vibration on the building during the winds and the earthquake. So we can save people's life by using a damper in a building. It is almost a 5-ton damper. It's a real one. It is mounted in a specific place and it is built. The damper always moves at the opposite direction of the vibration. गाइस ये अच्छा है. जब भी कभी भी हैं जो हमारे नेचर में ढेर सारे हमको प्रॉब्लम होती है, ढेर सारी प्रॉब्लम्स होती हैं. लाइक अगर देख सकते हैं, अगर जब भी लैंड स्लाइड होता है तो ये हमके लिए हेल्पफुल है, क्योंकि जब भी जो हमारी ज़मीन है एक डायरेक्शन में हिलेगी तो ये अपोजिट डायरेक्शन में हिलेगी, जिसके कारण हमारा जो बिल्डिंग है जिसमें जो सब लोग रहते हैं वो अच्छे से स्टेबल रुक सकते हैं. और जो बिल्डिंग में ज़्यादातर जब लैंडस्लाइड होते हैं वो गिर जाते हैं. तो अगर ये मटेरियल अगर इस्तेमाल किया जाए तो ये अच्छा है कि कोई भी मुसीबत ना हो और कितने भी लोगों की जान नहीं जाए. यस, थैंक यू.